अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम पार्ट 2 बना रहे हैं उसी रेफ्रिजरेटर का जिसका हमने काम पेंडिंग कर दिया था। तो ये हमने पैपिंग बना कर रख ली है, ठीक है। ये पीछे वाला जो कंडेंसर है इसका डिस्चार्ज ये है, सही है। इसकी जो इन लाइन है वो ये नीचे है, इसको हमने यू के साथ ज्वाइंट करके इधर से हमने इन बना दिए, ये दिखाया, सही है। ये जिसके अंदर डबल कंडेंसर होता है ना, आगे और पीछे, ये उसकी अलग अलग पाइप लगी हुई हैं। अभी हमने इसके कनेक्शन करने हैं, सही है। इसको हमने यू लगा दिया, इसको वेल्डिंग किया अच्छे से, इसको वेल्डिंग करेंगे। और ये हमारा सेक्शन का पाइप है कैपिलरी के साथ जो आ रहा है। अभी हम इसको वेल्डिंग करेंगे तो फिर आपको बताते हैं, सही है। तो वीडियो के साथ जुड़ी रही है। कर लिया, ठीक है। इधर हमने आगे वो पिन वार लगाया, इसको हम प्रेशर दे के बंद करेंगे। तो ये इसका जो पाइप है इसको आगे से हमने पंच कर दिया। तो ये देखें, इसको हमने इधर से वेल्डिंग कर दी है। बहुत तरीके से इसको हीट देनी पड़ती है ताकि इसकी जो थर्माकोल को आग लग सकती है। साथ में आपने पानी का इस्तेमाल लाजम करना, सही है। तो इधर हम अब वो प्रेशर देंगे, प्रेशर दे के इसकी लीकेज चेक करेंगे, सही है, ताकि हमारा कोई जो वेल्डिंग हमने किया है ज्वाइंट वो लीक तो नहीं है। तो अगर हमारी लीकेज क्लियर होती है तो फिर हम इसकी आगे की जो वीडियो है वो बनाते हैं। तो ये हमारे पास गेज आ गई है। अभी हम क्या करेंगे, इसका जो पाइप है इसके साथ अटैच करेंगे, सही है। इसको भी हम अटैच करेंगे, सही है। तो इसकी जो आउटलाइन होगी उसको हम कंप्रेसर के प्रेशर के साथ अटैच करेंगे, क्योंकि हमने इसके अंदर प्रेशर देना है तो इसको चेक करना है, सही है। इधर हमारे पास सिलेंडर मौजूद है, इसके अंदर हवा है, हम इसको यूज़ करेंगे। तो हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगी रही हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा हमारे चैनल को, और कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा कि हमारा आपको काम कैसा लगा। तो अभी हमने इसका जो एयर प्रेशर है वो ओपन कर दिया, आपको चेक भी करवा सकते हैं। इसका प्रेशर ऑन करेंगे तो ये देख सकते हैं आप, ठीक है। अभी हमने इसके अंदर प्रेशर दे दिया, 30 PS प्रेशर दिया। इसको आगे से हम क्लोज कर देंगे, सही है। अभी हमारा जो प्रेशर है इस लाइन की मदद से इसके अंदर चला गया। अभी हम अपने ज्वाइंट को अच्छे से चेक करेंगे, क्या आया हमारा ज्वाइंट, जो लीक तो नहीं है। हम इसकी लीकेज चेक करेंगे अच्छे से, प्रॉपर से ना, क्या हमारा कोई ज्वाइंट लीक वाला ज्वाइंट चेक करो, ये वाला। क्या किया, इसको 30 PS प्रेशर पे हमने इसको रोक के रख दिया। अब आधा घंटा इसका वेट करेंगे, क्या हमारी कोई माइनर लीकेज होगी तो ये हमें गेज बता देगी। उसके बाद फिर हम इसके अंदर कंप्रेसर इंस्टॉल करें। आधा घंटा हो गया हमने वेट किया, तो इसका प्रेशर बिल्कुल अपनी जगह पे था, ये देख सकते हैं 30 PS पे, ठीक है। हमारे जो ज्वाइंट थे वो बिल्कुल ठीक है। दोस्तों अभी हम इसके अंदर कंप्रेसर इंस्टॉल करने लगे, ठीक है। तो इसका मैं आपको बता दूं कि जो हमने आपको बताया था कि इसका जो सेक्शन का पाइप था जो हमने उसको अच्छे से वेल्डिंग कर दिया था, वो भी हमने इसके अंदर लगाएंगे। इसके हमने जो पाइपिंग थी वो निकाल ली है, ठीक है। इसकी बॉडी को पूरा अच्छे से प्रेस कर दिया, अब देख। तो अभी हमने क्या किया कि इसका जो ये डिस्चार्ज का पाइप है और ये सेक्शन का पाइप है, ये इसकी जो डिस्चार्ज आएगी इसके साथ फिल्टर लगेगा, कैपिलरी अटैच हो जाएगी, ओके। तो अभी हम क्या करते हैं, सबसे पहले डिस्चार्ज का पाइप है ना उसको वेल्डिंग कर लेते हैं। तो ये देखें, इसको बहुत अच्छे से नॉर्मल हीट देनी है, ज़्यादा हीट नहीं देनी, ठीक है। आपका पाइप जो है वो ख़राब हो जाएगा। तो ये ब्लू रॉड इधर अटैच होगा। तो ये आप देख सकते हैं, ये हमने लगा दिया, सही है, वेल्डिंग कर दिया। और ये जो है हमारा ये सेक्शन का पाइप है, ये हम लास्ट में लगाएंगे जब हम इधर फिल्टर लगा देंगे, ठीक है। अब ये हमारा कंप्रेसर जो है इंस्टॉल हो चुका है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं, कैपिलरी के साथ फिल्टर लगा लिया, कंप्रेसर फिट हो गया। इसको भी हमने वैक्यूम दिया हुआ है माइनस पे। इसके बाद हम इसके अंदर गैस जो रिचार्ज करेंगे, तो इंशाल्लाह ये हमारा रेफ्रिजरेटर जो है तैयार हो चुका है। और इसकी कूलिंग भी बहुत अच्छी ज़बरदस्त काम कर रही है।
अभी हमारे पास टेम्परेचर मीटर नहीं है, नहीं तो हम आपको चेक करवाते। ये आप देख रहे हैं ये फ़ैन चल रहा है, बहुत ज़बरदस्त कूलिंग कर रहा है माशाल्लाह। ये आप देख रहे हैं हमने कस्टमर की डिमांड पे इसको रेडी किया है, ठीक है। देखिए इसकी पाइपिंग बना के इंस्टॉल की हमने, और ये इसको हमने गैस रिचार्ज किया 134। तो इसका प्रेशर आप देख सकते हैं 10 प्रेशर है, ठीक है। 10 प्रेशर इसको हमने देना है, इससे ज़्यादा नहीं देना। हमारी कूलिंग बिल्कुल गुड कंडीशन में इस वक्त वर्किंग कर रहा है कंप्रेसर। तो दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो सब दोस्तों से रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि दूसरों तक नॉलेज में इजाफा हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़, निगहबान।